अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम शाहनवाज। आप देख रहे हैं सिमना दवाखाना। ये हमारे डॉक्टर इरफान साहब हैं और ये एक पेशेंट है जो हमारे दमा की मरीज थी, तो खिंचाव हो रहा था बार बार। एक बार देख लीजिए। मैंने क्या दिक्कत थी आपको? जैसे सर्दी पकड़ती तो खिंचाव आने लगता था, बुखार उखार छींक बहुत था। अब आराम है दवा से। कितने दिन से खिंचाव हो रहा था? करीब 2-3 साल से। खिंचाव में क्या क्या दिक्कत हो रही थी? बुखार आता था, वही छींक खिंचाव भी से आती थी। सर छींक भी आती थी? डॉक्टर साहब, इनको जो है जो छींक की एलर्जी की जो बीमारी थी, ये किस कारण से होती है? ये एलर्जी विभिन्न कारणों से होती है और इनको इंटरनल एलर्जी थी। इससे जुखाम, साइनस यानी बार बार छींक आना, इन्हें फीवर भी होता था और काफ़ी इन्हें सांस भी फूलती थी। तो काफ़ी ठीक हो चुकी हैं। मैं विभिन्न प्रकार की एलर्जी का विशेषज्ञ हूँ। इंटरनल एलर्जी हो, आउटर एलर्जी हो, जैसे दांत खाज खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस, उसका भी और श्वास दमा का भी, तो काफ़ी ठीक हो चुकी हैं। इससे फेफड़े पे शक्ति जाती है। ये दवा फेफड़े को शक्ति बख्शती है, पूरी ताकत देती है। और पुरानी से पुरानी दमा हो, सांस फूलना हो, साइनस किसी कारण से आती हो, छींक बार बार, तो उसमें रुकावट हो जाती है और मनुष्य बिल्कुल ठीक हो जाता है, किसी कंडीशन में हो। जी। अरे भाई, कितने दिन से आपको ये मसला था? ये 2-3 साल से। 3 साल से। इलाज इसका पहले कहीं आप कराई थी? हाँ, बहुत करवाया था, आराम ही नहीं थी। कहाँ कहाँ इलाज कराई थी आप? यहाँ फूलपुर तो पूरा हो गया। अच्छा, मगर कुछ आराम नहीं हो रहा था? नहीं, दवा पर आराम था, उसके बाद फिर वैसे। यहाँ कितने दिन से इलाज हो रहा है? करीब 4 महीना हो गया। 4 महीना। अब ठीक हैं आप? हाँ, ठीक।